हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल ऑल टेक ट्रक में। और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम रिपेयर करेंगे ये विप्रो का यूएसबी कंप्यूटर माउस। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है वो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। तो पहले इस माउस को मैं अपने पीसी से कनेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो माउस है इसका ये जो राइट वाला जो बटन है ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये दोस्तों ठीक से वर्क नहीं कर रहा है और इसको हमको थोड़ा तेज़ प्रेस करना पड़ता है, तभी ये जो राइट वाला जो बटन है ये यहाँ पर वर्क करता है। और इसका ये जो लेफ़्ट वाला जो बटन है ये आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रहा है। और लेफ़्ट वाला जो बटन है ये आप देख सकते हैं, इनको मैं काफ़ी तेज़ प्रेस करता हूँ तभी ये जो बटन है ये यहाँ पर वर्क करता है। तो इस माउस को हम कैसे रिपेयर करेंगे आज के इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये जो माउस है इसे हमें ओपन कर लेना है। तो इसे ओपन करने के लिए दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इस टाइप की ये जो प्लास्टिक की ये जो कोटिंग लगी हुई है, इस कोटिंग को पहले हमें निकालना होगा यहाँ से कुछ इस टाइप से। और इसके अंदर यहाँ पर एक स्क्रू लगा हुआ है, इसको हम पहले ओपन कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, तो इसको ओपन कर लिया है। और दोस्तों ये जो माउस है ये ओरिजिनल माउस है विप्रो कंपनी का। तो आप यहाँ देख सकते हैं पहले तो इसमें जो डस्ट है वो काफ़ी सारी लगी हुई है, तो पहले इसकी जो डस्ट है वो हम क्लीन कर लेते हैं पहले। और अब इसके बाद ये जो स्क्रू है ये भी हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर भी काफ़ी डस्ट है तो इसको भी मैं पहले क्लीन कर लेता हूँ। तो इसको हम साइड में रखते हैं और यहाँ पर इसकी पहले वायरिंग चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें कोई भी जो वायर है ये यहाँ से टूटा हुआ नहीं है। और एक बार और मैं इसको थोड़ा क्लीन कर लेता हूँ। और दोस्तों ये वाली जो बटन है इसकी ये यहाँ पर ठीक से वर्क नहीं कर रही है। इस माउस की जो बटन है इसे रिपेयर करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो हम ये जो बटन है इसको रिप्लेस कर दें और या फिर इस बटन को हम रिपेयर कर दें। तो फ़िलहाल हम इस बटन को रिपेयर करेंगे। तो इस बटन को किस टाइप से ठीक करना है, इसको सिंपली आपको दोस्तों जो पेट्रोल होता है उस पेट्रोल से पहले अच्छे से हम क्लीन कर लेते हैं। तो ये आप देख सकते हैं पेट्रोल से पहले इसकी जो बटन है ये अच्छे से हमें क्लीन कर लेना है पहले, क्योंकि इसमें जो अंदर कार्बन वगैरह लग गई होगी। तो इससे होगा क्या कि ये जो कार्बन है ये यहाँ से रिमूव हो जाएगी और जो बटन है वो स्मूथली यहाँ पर वर्क करने लगेगी, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ पर इसका जो सर्किट बोर्ड है इसको भी मैंने क्लीन कर दिया है और साथ में इसकी जो बटन्स हैं इनको भी हमने काफ़ी अच्छे से क्लीन कर दिया है। तो वापस इसकी फ़िटिंग कर लेते हैं। फ़िटिंग करने से पहले ये वाली जो बटन है ये वापस हमको इसी में लगा देना है पहले। तो ये बटन दोस्तों लगा दी है मैंने और इसके बाद इसका जो सर्किट बोर्ड है अब इसकी फ़िटिंग कर लेते हैं हम। तो जो सर्किट बोर्ड है इसकी फ़िटिंग हो गई है कंप्लीट और इसका जो ऊपर का कवर है ये लगा देते हैं हम, पुश कर देते हैं। तो यहाँ पर जो माउस है इसकी फ़िटिंग हो गई है और पहले दोस्तों इसको हमें यहाँ पर पहले वापस चिपका देना है। तो जो माउस की फ़िटिंग है वो मैंने कर दी है। चलिए अब इसकी जो टेस्टिंग है टेस्टिंग कर लेते हैं कि ये जो माउस है ये अब कितना वर्क करता है। तो चलिए अब मैं इसको कर लेता हूँ पीसी से कनेक्ट। तो यहाँ पर मैं इसका जो वायर है ये लगा देता हूँ पहले। तो आप देख सकते हैं माउस में जो लाइट है वो आ गई है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इसकी जो बटन है वो काफ़ी स्मूथली यहाँ पर वर्क कर रही है।
मैं सिंपली इसको हल्का सा दबाता हूँ तो यहाँ पर इसका जो रिफ़्रेश वाली जो विंडो है ये ओपन हो जाती है, तो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपके माउस की भी जो बटन्स हैं वो प्रॉपरली वर्क नहीं करती हैं तो आप इनको मेरे बताए हुए इस मेथड से इनको रिपेयर करके और जो माउस है उसको दोबारा से आप यूज़ है वो कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको वीडियो से कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल कॉल पर सेट कर लीजिए। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।